हे गाइस, गुड मॉर्निंग। चाय की प्याली के साथ आप सभी का स्वागत कर रहे हैं निक्की। आप लोग भी चाय पी लो। और गाइस, मॉर्निंग मॉर्निंग में आ गया है मेरे घर जलेबी गर्मा गर्म। तो देखिए, इसमें मैं खाली कर रही हूँ और जलेबी। वाओ, सुबह सुबह है जलेबी। गरम गरम मॉर्निंग में ना छनता है यहाँ। तो आज डैडी मंगवाए हैं ये आप लोगों के लिए गाइस। तो खा ले जलेबी, फुल इंजॉय करें। बाय बाय।